हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। आज मैं जो सब्जेक्ट पर ये वीडियो बना रहा हूँ वो एक ऐसा सब्जेक्ट है। किसी भाई ने भी ये मुझे पूछा था कि अगर सब ऊपर को लो फिल्टर वाला जो नेटवर्क आता है जिसमें से लो फ्रीक्वेंसी निकलता है, अगर वो नहीं लगाए और डायरेक्ट एम्पलीफायर से स्टेरियो और मोनो एम्पलीफायर से अगर उसमें पावर देते हैं तो कैसा साउंड आता है वो उनको सुनना था। और मैंने ये सेटअप लगाया है। उसमें मेरा प्लान ये है कि स्टेरियो एम्पलीफायर में मैंने ये सब ऊपर के वायर और ऊपर जो स्टेरियो स्पीकर है उसके वायर दोनों पैरेलल में साथ में लगा दिए हैं और दोनों उसमें मैंने यहाँ स्पीकर के आउटपुट में लगा दिए हैं, जिससे ये सब ऊपर भी बजेगा और ऊपर स्टेरियो वाले स्पीकर भी बजेंगे। तो मेरा पूरा कहने का मतलब ये है कि अगर वूफर नहीं लगाते और एक इस तरह का पेयर बनाते हैं जिसमें एक ट्विटर हो, मिड हो, एक वूफर हो और एक सब वूफर हो, ऐसा कुछ बनाते हैं तो उसका साउंड कैसा आता है। तो ये मेरा एक्सपेरिमेंट से पता चलेगा कि साउंड कैसा आएगा। मैंने भी ये पहले टेस्ट किया हुआ है, लेकिन ये मैं दूसरी बार ये टेस्ट कर रहा हूँ जिससे समझ में पूरा एक्सपेरिमेंट आ जाए। आशा रखता हूँ अच्छा ही होगा, क्योंकि जो वूफर में फ्रीक्वेंसी बजती है उससे बहुत अच्छी फ्रीक्वेंसी सब वूफर में बजती है। और अगर आपके पास कोई सब वूफर घर में है और एक बॉक्स के अंदर, एक इंक्लोजर के अंदर उसको फिट किया है, तो उसके साथ अगर आपके पास जैसे स्टेरियो वाले दो स्पीकर है तो उनको पैरेलल में उसके साथ लगा देते हैं तो कैसा साउंड आता है तो पता चलेगा। तो मैं ये एक्सपेरिमेंट करने जा रहा हूँ और उसका ये दो सब वूफर लगाए हैं उसका वीडियो तो मैंने 2 दिन पहले ही डाला हुआ है, तो आप उसको जाके देख सकते हैं। तो मैं बिना टाइम वेस्ट किए, ये एम्पलीफायर है ST के 4141 वाला एम्पलीफायर है, 150 वॉट वाला है। पता नहीं 150 है या कम है, लेकिन उसका आवाज़ बहुत ज़्यादा है। तो मैं ये एक्सपेरिमेंट उसके साथ करने वाला हूँ। तो मैं आपको 2-3 सॉन्ग सुना के बताऊंगा, तो आप उसको, ये एक्सपेरिमेंट को देखें। और किसी भाई ने ये भी पूछा था कि आप कौन सा म्यूज़िक बजाते हो, तो ये म्यूज़िक का मैं वीडियो भी बता देता हूँ। ये रॉयल्टी फ्री म्यूज़िक है। एक ये बजाता हूँ, ये दूसरा ये बजाता हूँ, तीसरा मैं ये बजाता हूँ, चौथा मैं ये बजाता हूँ। और ये सारे म्यूज़िक है जो मैं ऑल टाइम टेस्टिंग के लिए बजाता हूँ। तो वो भाई उसमें से देखकर ये म्यूज़िक चूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उसका लिंक मैं दूंगा, लेकिन अभी टेम्पररी उसे ही चला लेना पड़ेगा। तभी मैं ये नो पेन वाला साउंड उसमें बजाऊंगा। पूरा ट्रबल खोल देता हूँ।
दोस्तों आपने देखा सॉलिड आवाज़ बज रहा है भाई। वूफर की जगह सब वूफर लगा देते हो तो कितना क्लीन बजता है वो मुझे बताना था। तो आपने ये देख लिया कि वूफर में से आवाज़ वॉइस इतना क्लीन नहीं आता, लेकिन ऊपर जो ट्विटर और स्पीकर लगाए हैं उसमें से आवाज़ क्लीन आता है। और ये वूफर भी इतना महंगा नहीं है, मून वॉकर कंपनी का है, 60 वॉट का है। और ट्विटर भी इतना महंगा नहीं है, 8 इंच का है, ये 60 वॉट का है मून वॉकर कंपनी का। तो अभी मैं दूसरा सॉन्ग लगा के भी आपको चेक करवा देता हूँ। दोस्तों आपने देखा बहुत अच्छा बज रहा था। अभी एक हैवी बीट वाला सॉन्ग भी आपको सुना देता हूँ। दोस्तों आपने सुन लिया, इस तरह से सेटअप करते हैं तो ऐसा बजता है। अभी मैं सिर्फ वूफर का आवाज़ आपको सुनाऊंगा, बिना ये स्टीरियो स्पीकर से वूफर कैसा बजता है। बिना स्टीरियो से वूफर, सिर्फ सब वूफर बज रहा है ये। स्टीरियो के स्पीकर लगाए हुए नहीं है, ओनली सब ऊपर बज रहे हैं।
दोस्तों ये पूरा वीडियो था, बस बनाने का पर्पस यही था कि अगर वूफर की जगह पर सब वूफर लगा देते हैं और उसमें लो फ्रीक्वेंसी का नेटवर्क नहीं लगाते और डायरेक्ट स्टेरियो एम्पलीफायर को सब वूफर का कनेक्शन और स्टेरियो के स्पीकर का कनेक्शन साथ में लगा के स्टेरियो एम्पलीफायर पर चलाते हैं तो ये कैसा चलता है। सिर्फ 8 इंच का भी लगा सकते हैं, 6 इंच का सब वूफर भी लगा सकते हैं, आपके पास जो है वो लगा सकते हैं। मैंने 12 इंच के लगाए हैं क्योंकि 12 इंच के अच्छे होते हैं। 8 इंच के भी मैं लगा सकता था लेकिन 12 इंच में आपको पता चल गया होगा। और आपको अगर ये एम्पलीफायर के साथ चलाना है तो उसके साथ फैन लगा देना बहुत ज़रूरी है, वरना ये बहुत गर्म हो जाता है। अगर फैन लगाएंगे तो ये गर्म नहीं होगा। तो बस यही वीडियो है दोस्तों। तो ये एक्सपेरिमेंट कैसा लगा मुझे कमेंट में लिख के बताना, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कमेंट पढ़ना और हर कमेंट का मैं जवाब भी देता हूँ। और वीडियो को लाइक भी करना और अपने दोस्तों को भी शेयर करना, क्योंकि उनको भी पता चले, जिस भाई को ये एक्सपेरिमेंट करना है उसको भी पता चले। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।